अमिता जी आपके लिए बहुत ही प्यारा शायरी है, ज़रा ध्यान से सुनिएगा ना। बड़े ही प्यार से बनाया शायरी को सिर्फ आपके लिए जी। अमिता जी, कहाँ आंसुओं की ये सौगात होगी, कि कहाँ आंसुओं की ये सौगात होगी। नए लोग होंगे, नई बात होगी, नई बात होगी। मैं हर हाल में मुस्कुराता रहूँगा मेरी जान, कि मैं हर हाल में मुस्कुराता रहूँगा। तुम्हारी मोहब्बत अगर साथ होगी,